हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक ऐसी आम बीमारी के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है फ्लू। जी हाँ, नज़ला ज़ुकाम। ये एक ऐसी बीमारी है जो बहुत जल्द ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसफ़र होती है और ये अक्सर हर इंसान को होती है और हर इंसान इस बीमारी से ज़रूर जूझता है। अब जानते हैं कि ये बीमारी होती कैसे है। तो सबसे पहले ये बीमारी तब होती है जब इंसान का इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग नहीं होता, जब इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, जब इम्यूनिटी बिल्कुल कमज़ोर हो जाती है, तब फ्लू होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। दोस्तों, जब हमारा इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर हो जाता है तो हमें नज़ला ज़ुकाम, बुखार और खांसी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तभी हमें नज़ला ज़ुकाम, खांसी बहुत जल्दी हो जाती है। आज मैं आपको एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जो हमारे इम्यून सिस्टम को अंदर से स्ट्रॉन्ग करेगी, ताकि हमें ना फ्लू हो सके, ना बुखार हो सके, ना खांसी हो सके और हमारा इम्यून सिस्टम भी स्ट्रॉन्ग रहे। उस मेडिसिन का नाम है R6। जी हाँ, ये डॉक्टर रेक्वेक की जर्मन होम्योपैथिक ड्रॉप्स हैं जो स्पेशली इन्फ्लुएंज़ा के लिए बनाया गया है। ये R6 जो है ये हमें फ़ीवर, फ्लू और खांसी, हमें इन चीज़ों से महफूज रखती है, हमारी हिफाजत करती है और सबसे पहले हमारे इम्यून सिस्टम को जाके स्ट्रॉन्ग करती है। जब हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग रहेगा तो ना हमें ज़ुकाम होगा, ना हमें खांसी होगी, ना हमें फ़ीवर होगा। ये चीज़ सबसे पहले देखी जाती है कि इंसान का जब इम्यून सिस्टम वीक होता है तो उससे सबसे पहले फ्लू हो जाता है। इम्यून सिस्टम वीक होने की वजह से हमें सबसे पहले फ्लू होता है, फिर फीवर हो जाता है, दैन फिर हमें कफ भी हो जाती है। तो इन चीज़ों से बचने के लिए, अपने इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए मैं आप लोगों को डॉक्टर रेक्वेक की R6 जर्मन होम्योपैथिक मेडिसिन रिकमेंड करूँगा। इसे यूज़ करने से ये फ़ायदा होगा कि आपको ना फीवर होगा, ना फ्लू होगा और ना कभी आप लोगों को खांसी होगी, ना आपको थ्रोट पेन होगा। आप बिल्कुल सेहतमंद रहेंगे और ये बीमारी, ये वायरस आपको कभी छू भी नहीं सकता। तो अगर आपके घर में बच्चों को या किसी को भी या बुज़ुर्ग को अगर फ्लू है, फीवर है या कफ़ है तो आप उनको ये ड्रॉप्स दे सकते हैं। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव ड्रॉप्स हैं। तो अगर आपके घर में बच्चे हैं या कोई बुज़ुर्ग है या आपको खुद को बहुत जल्दी फ्लू हो जाता है तो आप इस ड्रॉप्स को यूज़ करके खुद को सेहतमंद रख सकते हैं और नज़ला ज़ुकाम, खांसी और फीवर से आप बच सकते हैं और एहतियात कर सकते हैं। तो इसको यूज़ करने से ये होगा कि आपको ना कभी फ्लू होगा, ना फीवर होगा, ना आपको कभी कफ़ होगी। तो आप ये बच्चों को भी पिला सकते हैं ताकि उनको फ्लू ना हो और ना फीवर हो, ना उनको खांसी हो, वो इन वायरस से बच सके। अगर आप अपने फ्लू या फीवर या कफ़ में अगर आप एलोपैथिक की मेडिसिन यूज़ करते हैं, इंग्लिश मेडिसिन आप यूज़ करते हैं, तो वो आपको फ़ायदा तो कुछ टेम्परेरी वक्त तक देंगी, मगर उसके बाद उन एंटीबायोटिक्स का नुकसान भी होता है। वो एंटीबायोटिक्स हमारे सेहत के लिए अच्छी नहीं होती। तो मैं आपको ये ड्रॉप्स रिकमेंड करूँगा ताकि आपको कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह इस ड्रॉप्स के कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये बहुत अच्छी मेडिसिन है और बहुत इफ़ेक्टिव है। ये आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है और वायरस और बीमारियों से आपकी बॉडी को महफूज करती है। तो आज ही इस ड्रॉप्स का इस्तेमाल करें और अपने इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करें। बच्चों, बुज़ुर्ग और आप खुद भी इसका यूज़ कर सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये आप अच्छे से जानते हैं। तो इसे यूज़ कैसे करना है, आपने दिन में 3 मरतबा यूज़ करना है। अगर आपको फ्लू है तो आपको या कफ़ है या फीवर है या खांसी है, आपको ये दिन में 3 मरतबा यूज़ करना है, ठीक है। आपने 2 घूंट पानी लेना है, उसके अंदर आपने 10 बूंद इसकी डालनी है और पी जाना है और दिन में 3 मरतबा इसका यूज़ करना है आपने। अगर आपको फ्लू है, कफ़ है या फीवर है तो आपने दिन में 3 मरतबा इसे इस्तेमाल करना है। अगर आप इसे एहतियातन इस्तेमाल करना चाहते हैं ताकि आपको फ्लू, फीवर और कफ़ ना हो तो आप इसे दिन में 1 मरतबा यूज़ कर सकते हैं। 2 घूंट पानी लेकर उसमें आपने 10 बूंद, इसको दिन में आप एहतियातन तौर पे यूज़ कर सकते हैं ताकि आपको ये वायरस ना लगे और आप बिल्कुल सेहतयाब रहें और आपका इम्यून सिस्टम भी साथ साथ स्ट्रॉन्ग रहे ताकि
آنے والے جرمز اور بیماریوں سے آپ کا امیون سسٹم پہلے سے ہی فائٹ کرنے کو ریڈی ہو جائے۔ تو دوستوں میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میری آنے والی لیٹسٹ اپلوڈز آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکیں، اور اس میڈیسن کا استعمال کریں تاکہ آپ صحت یاب رہیں اور آپ کا امیون سسٹم اسٹرانگ رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔